कल हम डिस्कस कर रहे थे उसी को आगे आज डिस्कस करते हैं, पर कल कुछ प्रॉब्लम थी इसलिए आज हम उसको आगे का वहीं से डिस्कस करते हैं। लेट जेड वन एंड जेड टू आर टू कॉम्प्लेक्स नंबर्स, देन यस्टरडे वी डिस्कस इफ दिस इज रियल एक्सिस, दिस इज इमेजिनरी एक्सिस, then let z1 is this point and z2 is this point. O z1 and O z2. Let this point is P and this point is let Q and this point is O. Then as we know OP and OQ are vectors and when we complete this parallelogram, then this if this point is R, then OR is Z1 plus Z2. This we took yesterday. OR is Z1 plus Z2. And amplitude of Z1 plus Z2 is the angle which makes OR with real axis. If we find an important result is to find Z1 minus Z2. Now, Z2 is in this direction and we know that Z2 is in X2 and Y2, then OQ dash is minus X2 minus Y2 and it is minus X2 minus Y2, it means it is minus Z2 as we discussed in previous lectures. Now complete this parallelogram. इस लाइन के पैरेलल हमने लाइन खींच दी और इस लाइन के पैरेलल हमने ये लाइन खींच दी. Now join this. Like this point is R dash. Then as OR is Z1 plus Z2, parallelogram हम कंप्लीट कर देते हैं. इसी तरीके से this vector is Z1 and this vector is minus Z2. Therefore OR dash is Z1 plus minus of Z2, that is Z1 minus Z2. OR dash is Z1 minus Z2. This is a geometrical interpretation of Z1 minus Z2. It is represented by OR dash, and amplitude of OR dash, that is amplitude of Z1 minus Z2, is the angle which OX rotates in anti-clockwise direction as being parallel to QP or OR dash. यही angle होगा. तो हम यहाँ पर ये तो OR dash हम यहाँ diagonally represent कर दें. हम जानते हैं कि OR dash is parallel to OR dash is parallel to QP, where Q is Z2 and P is Z1. Therefore, QP is Z1 minus Z2. And amplitude of QP is, यदि हम clockwise direction में गए तो ये वाला angle होगा, यानी हम यहाँ पे पैरेलल टू रियल एक्सिस एक लाइन खींचते हैं तो ये वाला होगा. बट वी ऑलवेज मेजर द एंगल इन द एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन. देयरफॉर एम्पलीट्यूड ऑफ क्यूपी इज व्हाट, जबकि ओ एक्स इतना रोटेट कर जाए कि वो क्यूपी के पैरेलल हो जाए, वो एम्पलीट्यूड ऑफ क्यूपी होगा. तो यहां हम ये देख रहे हैं कि क्यूपी क्यू और अब हम सीधे से बात करते हैं कि Q P is Z1 minus Z2. Q हमने बाद में लिखा, P हमने यहां पे लिखा. अब हम इसको जनरलाइज कर देते हैं क्योंकि यह हमेशा इस Z1 और Z2 की बात ना करें. अब हम जो पॉइंट है वो फिक्स पॉइंट ले लेते हैं और फिक्स पॉइंट हमने Z0 ले लिया. नाउ टेक अ पॉइंट, दिस पॉइंट इज Z0 and this point is let Z1, Z1 and Z0 are arbitrary points on R1 plane. Like this point is P and this point is Q.
देन क्यू दिस पॉइंट फिक्स पॉइंट है यहाँ पे अगेन हम क्यू पी ले रहे हैं देन क्यू पी इज वॉट इट इज जेड वन माइनस जेड जीरो एंड वी नो दैट डिफरेंस ऑफ टू पॉइंट इज ऑलवेज difference of two point is always a complex number therefore it can be written as rho e iota phi where rho is the magnitude of z1 minus z0 rho is the magnitude of z1 minus z0 and the phi is the angle which makes qp with real axis rho e phi अब इसी कंसेप्ट को दिस कंसेप्ट इज यूज्ड इन मेनी वेज व्हेन वी फाइंड एंगल बिटवीन टू लाइंस एक लाइन हमने ये ले ली एक लाइन हम ये ले लेते हैं जेड वन माइनस जेड जीरो इज रो ई आयोटा फाइव एंड लेट दिस पॉइंट इज जेड टू देन जेड टू माइनस जेड जीरो इज लेट rho 1 e iota phi 1 then angle between these two lines this angle is phi and this angle is phi 1 therefore angle between these two lines is phi 1 minus phi so angle it means angle p q this point is q and like this point is r then angle between r p q is what is phi 1 minus phi phi 1 is what phi 1 is amplitude of z2 minus z0 minus amplitude of z1 minus z0 and हमने ये property prove की है कि amplitude of Z1 over Z2 is amplitude of Z1 minus amplitude of Z2. Using this property हम लिख सकते हैं amplitude of Z2 minus Z0 over Z1 minus Z0. तो angle between two lines अब हमें ये हम ये देखें कि in angle between these two lines is Z2 over Z0 over Z1 minus Z0 का amplitude. ये एंगल बिटवीन टू लाइन होता है तो हमें तीन पॉइंट्स गिवन है Z1, Z2 एंड Z0 थ्री पॉइंट्स गिवन है तो इनके जो लाइन्स हमने बनाई है इन दोनों लाइन्स के बीच का एंगल इस तरीके से हम फाइंड आउट कर सकते हैं अब यदि फोर पॉइंट्स हमें गिवन हो ये तो हमने आर्बिट्री थ्री पॉइंट्स की बात की यदि फोर पॉइंट हमें गिवन है ए B, C and D. Arbitrarily हमें फोर पॉइंट्स गिवन है एंड लाइट दे आर जेड वन जेड टू जेड थ्री एंड जेड फोर देन एंगल बिटवीन दीज लाइन्स जो एंगल होगा वो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे यदि हमें ये एंगल फाइंड आउट करना है तो हम क्या कर देंगे एम्पलीट्यूड ऑफ जेड थ्री माइनस जेड वन ओवर एम्पलीट्यूड ऑफ जेड फोर ओवर जेड टू दिस इज द एप्लीकेशन पार्ट वी हैव डिस्कस अब हम फाइंड आउट करते हैं डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स आर्गन प्लेन पर कोई भी हमने ये आर्गन प्लेन है और इस आर्गन प्लेन पे लेट जेड वन एंड जेड टू आर टू पॉइंट्स वी नो दैट इट इज एक्स वन एंड वाई वन एंड दिस पॉइंट इज एक्स टू एंड वाई टू द डिस्टेंस बिटवीन जेड वन एंड जेड टू लेट दिस इज पॉइंट पी एंड दिस पॉइंट इज क्यू देन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से हम लिख सकते हैं पी क्यू इज स्क्वायर रूट ऑफ x1 वन माइनस एक्स टू होल स्क्वायर इसके डेरिवेशन को हम नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम जानते हैं कि डिस्टेंस बिटवीन दीज टू पॉइंट इज दिस अब पी क्यू इज जेड टू माइनस जेड वन ठीक है या जेड वन माइनस जेड पी क्यू
अब हम यहां पर पी क्यू इज अगेन जेड वन माइनस जेड टू, नाउ जेड वन इज एक्स वन प्लस आयोटा वाई वन एंड जेड टू इज एक्स टू प्लस आयोटा वाई टू. जेड वन माइनस जेड टू इज एक्स वन माइनस एक्स टू प्लस आयोटा वाई वन माइनस वाई टू. एंड एम्पलीट्यूड मैग्नीट्यूड ऑफ जेड वन माइनस जेड टू इज स्क्वायर रूट ऑफ एक्स वन माइनस एक्स टू होल स्क्वायर प्लस वाई वन माइनस वाई टू स्क्वायर. यहां पर भी हमने निकाला डिस्टेंस बिटवीन दीज टू पॉइंट ए है और यहां पर हम देखते हैं कि मैग्नीट्यूड ऑफ जेड वन माइनस जेड टू इज अगेन द सेम. इट मीन्स कि द लेंथ ऑफ द पी क्यू, मैग्नीट्यूड ऑफ पी क्यू इज मोड ऑफ जेड वन माइनस जेड टू ऑलवेज. ये दोनों इक्वल होते हैं और हम ये भी जानते हैं कि दिस इज ऑल्सो इक्वल टू जेड टू माइनस जेड वन. हम ये भी जानते हैं कि डिस्टेंस इज इंडिपेंडेंट ऑफ द साइन, देयरफॉर द लेंथ पी क्यू इज मॉड ऑफ जेड वन माइनस जेड टू और मॉड जेड टू माइनस जेड वन. इट रिमेन्स द सेम. ये डिस्टेंस फॉर्मूला है. तो जब हमें दो पॉइंट्स के बीच में, और ये हमने कैसे लिख दिया है, वी ऑल नो जेड इज एक्स प्लस आयोटा वाई, देन मोड ऑफ जेड इज स्क्वायर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, विच वी ऑलवेज राइट इज एस आर व्हेन आर इज आयोटा थीटा. वी हैव डिराइव्ड अर्लियर. तो जो भी हमने पहले रिजल्ट डिराइव किए हैं, दे ऑल आर इम्पॉर्टेंट रिजल्ट्स विच वी यूज फ्रीक्वेंटली इन ऑल द डेरिवेशंस. नाउ जेड वन एंड जेड टू वी डिवाइड इंटरनली इन दीज पॉइंट टू रेशियो एन टू एन. लेट आर इज दैट पॉइंट, इफ पी आर इज दैट पॉइंट, इफ पी इज दिस पॉइंट एंड क्यू इज दिस पॉइंट, देन हियर वी शो दैट कि आर इज एम वन जेड टू प्लस एम जेड वन ओवर एन प्लस एन. इट कैन ऑल्सो बी इजीली प्रूव. यहां हम जितने भी फॉर्मूले हमने रियल एनालिसिस में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में प्रूव किए हैं उनको हम कॉम्प्लेक्स नंबर्स के रूप में कन्वर्ट कर करके लिख रहे हैं यहां पे. तो यहां सीधा सा एक फॉर्मूला हमारे पास आ जाएगा. हम बहुत इजीली इसको डिराइव कर सकते हैं. If z1 is let x1 y1 and z2 is let x2 y2, then R is a point which divides internally in the ratio n to n. Then we know that the x coordinate is x1 n x2 plus n x1 over m plus n and n y2 plus n y1 over n plus n. इंटरवल डिवीजन है और कॉम्प्लेक्स में हम इन कोऑर्डिनेट्स को किस फॉर्म में लिख लेते हैं, जेड इक्वल्स टू एक्स वन प्लस आयोटा वाई वन. इन अ सिमिलर वे इट इज जेड वन एंड इट सिमिलर वे जेड टू इज एक्स टू प्लस आयोटा वाई टू. देयरफॉर इसको हम लिख लें तो ये हो जाएगा एम एक्स टू प्लस एन एक्स वन ओवर एन प्लस एन प्लस आयोटा एम वाई टू प्लस एन वाई वन ओवर एन प्लस एन. और हम इसको सिंप्लीफाई करके देख लेंगे तो हमारे पास ये रिजल्ट आ जाता है एम एक्स टू ओवर एम प्लस एन प्लस आयोटा एम वाई टू एम प्लस एन. तो ये हमारे पास आ जाएगा एन. ये हमने कल भी किया था इसको सिंप्लीफाई करके. तो ये हमारे पास रिजल्ट आ जाता है कि आर ये होता है. अब हमें मिड पॉइंट फाइंड आउट करना है. देन मिड पॉइंट के लिए एम एंड एन आर वन वन इज टू वन की रेशियो में डिवाइड करता है. तो मिड पॉइंट के लिए वन होते ही
तो मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स, मिड पॉइंट ऑफ पी क्यू के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे हाफ जेड वन प्लस जेड टू, एंड इफ वी टेक अ थर्ड पॉइंट जेड थ्री देन देर इज अ ट्राइंगल फॉर्म्ड बाय जेड वन जेड टू एंड जेड थ्री, देन द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द सेंट्रॉइड ऑफ द ट्राइंगल जेड वन जेड फॉर्म्ड बाय जेड वन जेड टू जेड थ्री इज 1/3 जेड वन प्लस जेड टू प्लस जेड थ्री. इट इज इजीली प्रूव्ड विद दिस फॉर्मूला कि पॉइंट विच इज द सेंट्रॉइड ऑफ द ट्राइंगल जेड वन जेड टू एंड जेड थ्री. इन अ सिमिलर वे वी कैन राइट हेयर ऑल्सो जेड वन पॉइंट जेड वन माइनस जेड टू, ये पॉइंट हम डिस्कस कर रहे थे यहां पर. दिस इज इसको हमने जनरलाइज करके जेड माइनस जेड जीरो लिख लेते हैं, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं. तो जेड माइनस जेड जीरो इज रो ई आईटा फाइव, इसको हम कॉम्प्लेक्स फॉर्म में ये लिख सकते हैं एंड इसको हम लिख लेते हैं. इट इज इफ जेड जीरो इज ए एंड दिस पॉइंट इज पी देन पी ए इज जेड माइनस जेड जीरो विच इज इक्वल्स टू रो ई आईटा फाइव. इफ वी रोटेट दिस लाइन, इफ वी डिनोट दिस बाय इन आर वन द प्लेन, लेट दिस पॉइंट इज जेड जीरो एंड दिस पॉइंट इज जेड. इफ वी रोटेट दिस लाइन विद द एंगल थीटा, तो ये जब हम रोटेट करेंगे इस लाइन को तो इट बिकम्स दिस लाइन, लेट दिस पॉइंट इज जेड. देन जेड वन माइनस जेड जीरो इज रो ई आईटा फाइव प्लस थीटा. ये मैग्नीट्यूड वी आर रोटेटिंग दिस ए पी, तो रेडियस रिमेन्स द सेम, देयरफॉर जेड वन माइनस जेड जीरो इज अगेन रो, बट द वी आर रोटेटिंग दिस लाइन सेगमेंट, देयरफॉर थीटा चेंजेस टू फाइव प्लस थीटा, और इसको हम लिख सकते हैं रो ई आयोटा फाइव इंटू ई आयोटा थीटा, विच इज रो ई आयोटा फाइव इज वॉट जेड माइनस जेड जीरो. देयरफॉर वी कैन राइट जेड वन माइनस जेड जीरो इज जेड माइनस जेड जीरो ई आयोटा थीटा. ये हमने सिंप्लीफाई की. दीज ऑल रिजल्ट आर यूज इन डिराइविंग द इक्वेशन ऑफ लाइन इन अ कार्बन प्लेन. तो हम रो ही आयोटा फाइव की जगह जेड माइनस जीरो जेड जीरो भी लिख सकते हैं. तो ये फॉर्म हमें क्यों जरूरत पड़ेगी, इनिशियली हमें ये लाइन दे रखी थी, ये दो पॉइंट दे रखी थी, हमने क्या लिखा है जेड वन माइनस जेड जीरो को इन टर्म्स ऑफ जेड. तो जो प्रीवियसली हमें गिवन था उसकी फॉर्म में ये प्रीवियसली हमें गिविन है, ये पॉइंट हमें गिविन है, और हमने एंगल को थीटा से रोटेट कर दिया है. इंटरप्रिटेशन थीटा से रोटेट कर दिया है तो हमें कुछ नहीं करना है, जो नेक्स्ट टर्म जो बनी है हमारी वो जो प्रीवियसली रिजल्ट हमें गिविन है इंटू ई आयोटा थीटा होती है. तो केवल हमें इस फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देना होता है. और इसमें एक इंटरेस्टिंग बात और है कि यदि किसी नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर को हम आयोटा से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो पाई बाई टू से रोटेट हो जाता है, यानी परपेंडिकुलर हो जाता है. इसको भी हम प्रूव कर लेते हैं, यू कैन डिराइव फ्रॉम दिस ऑल्सो. और सिंपल वे में आयोटा जेड हमें फाइंड आउट करना है, तो ये कितना ये हमें बता देगा, यहाँ जैसे हम थीटा ले रहे हैं तो ये पाई बाई टू से जब रोटेट हो जाता है तो हम उस कॉम्प्लेक्स नंबर को आयोटा से मल्टीप्लाई कर दें तो देखो क्या हो जाएगा. आयोटा इज वॉट, आयोटा इज जीरो प्लस आयोटा इंटू वन विच इज कॉस जीरो प्लस सॉरी कॉस पाई बाई टू प्लस आयोटा साइन पाई बाई टू. इट मीन्स इट इज ई आयोटा पाई बाई टू. तो आयोटा जेड इज ई आयोटा पाई बाई टू इंटू आर ई आयोटा थीटा, दैट इज आर ई आयोटा पाई बाई टू प्लस थीटा. इट मीन्स हेयर थीटा इज चेंजिंग विद व्हाट फाइव, और यहाँ पर पाई बाई टू से. तो व्हेन अ कॉम्प्लेक्स नंबर इज मल्टीप्लाइड बाई आयोटा इट ऑलवेज रोटेट्स विद द एंगल पाई बाई टू. एंड आर्बिट्रेरीली इफ लाइन इज
rotating with the angle theta, then in this way it remains in the form ki TVS term yaha jayegi and it is multiplied by iota theta. Now we derive equation of a straight line. Equation of a straight line derive करने के लिए coordinate geometry में हमें बहुत सारी forms याद हैं. उन्हीं की help से हम यहाँ पर कल equation of a straight line को derive करेंगे. Thank you.